अस्सलाम वालेकुम। तो कैसे हैं आप लोग? गर्मियाँ आ चुकी हैं। शेड के अंदर, पिंजरों के अंदर, घरेलू मने पे, खुडों में जाते हुए आपको इस तरह से परिंदे नज़र आते हैं, जो हाँप रहे होते हैं। इंग्लिश में हम इसको पैंटिंग बोलते हैं, उर्दू में हाँपना कहते हैं। किसी भी तरह का आपने परिंदा रखा हुआ है, वो जब इस तरह से करना शुरू हो जाए, मुँह खोल के साँस लेना शुरू हो जाए, तो इसका मतलब है कि वो हीट स्ट्रेस का यानी गर्मी की शिद्दत का शिकार हो चुका होता है। बज़ाहिरी तौर पे हमें ये लग रहा होता है कि परिंदे को जस्ट गर्मी लग रही है, हम कुछ ना कुछ उसका सद्देबाप करने की कोशिश करते हैं, लेकिन अंदरूनी मामलात पे केमिकली बहुत सारी चेंजेज़ हो रही होती हैं। ब्लड पीएच यानी ब्लड की तेज़ाबियत चेंज हो रही होती है, इंटेस्टाइन अंतड़ियों की तेज़ाबियत चेंज हो रही होती है। अंतड़ियों की तेज़ाबियत चेंज होने से सबसे पहला असर भूख पे लगता है। जो निज़ाम है, जज़ब खुराक होती है, वो कम हो जाती है, भूख लगना कम हो जाती है। जब भूख लगना कम होती है, बॉडी को तो वही रिक्वायरमेंट चाहिए फंक्शन करने के लिए, तो फिर परिंदा आपका सुस्त होता है, बैठ जाता है, सोकड़े में चला जाता है। अगर वो जो फीड खा भी रहा है, तो उसकी 70% फीड तो हाँफने में खर्च हो रही है। हाँफना, मुँह खोल के साँस लेने में सबसे ज़्यादा एनर्जी लग रही है। आप इस चीज़ को समझना चाहते हैं, तो आप थोड़ी देर के लिए खड़े होके खुद मुँह खोल के तेज़-तेज़ साँस लें, आपको समझ आएगी कि कितनी जल्दी बॉडी की तवानाई ख़त्म होती है। ये हीट स्ट्रेस है। इस साइन से जब आपका परिंदा आ जाते हैं ये वाले साइंस, इसका मतलब आपने कुछ ना कुछ तो गलत किया है। अब क्या गलत किया है, पानी में क्या चीज़ें नहीं दी, हम उसके ऊपर बात कर रहे हैं। आज की वीडियो में हम बात करेंगे कौन सी ऐसी 3 चीज़ें हैं जो रेगुलरली बेस पे आप पानी में दें, सख्त गर्मियों के अंदर आपका परिंदा हाँपेगा नहीं, हीट स्ट्रेस का शिकार नहीं होगा और आपकी जो तवानाई है वो ख़त्म नहीं होगी, प्रोडक्शन भी ठीक आएगी, वज़न भी सही आएगा, ब्रीडिंग भी ठीक करेंगे। तो आप चैनल पे अगर नए हैं तो सब्सक्राइब करें, घंटी को लाजमी प्रेस कीजिएगा। वीडियो पसंद आने पे आपने इसको लाइक और शेयर ज़रूर करना है। सबसे पहली चीज़ जो इस तरह के चीज़ों से बचाने के लिए अपने परिंदे को देनी है, वो है विटामिन सी, एस्कॉर्बिक एसिड। 10%, 20%, 25%, 50%, 100% की एक कॉम्बिनेशन में ये मिल जाता है, प्योर फॉर्म में भी मिल जाता है। ये सबसे पावरफुल विटामिन है जो स्ट्रेस को कम करता है। ये ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस को कम करता है। बॉडी में ना फ्री रेडिकल्स पैदा हो जाते हैं। जैसे आप कैरम खेलते हैं ना, कैरम में जो एक गोटी होती है वो तमाम गोटियों को हिला रही होती है। इसी तरह बॉडी में जो फ्री रेडिकल हैं वो निकलते हैं, आयंस वो टिश्यूज़ को तोड़ना शुरू हो जाते हैं, वो गर्मी की वजह से पैदा होते हैं। ये फ्री रेडिकल्स को बेहतर करता है, बॉडी की टेम्परेचर को डाउन करता है, वाटर इनटेक को बढ़ाता है, बॉडी का जो स्ट्रेस हार्मोन है कॉर्टिसोल उसको कम करता है, बॉडी टेम्परेचर को कम करता है। क्या नतीजा निकलता है? पेंटिंग नहीं होती, होगी तो कम होगी, बेटर सर्वाइवल होता है, अमवात में कमी हो जाती है, एफसीआर बेहतर हो जाती है, फीड इनटेक में कमी नहीं होती। विटामिन सी जस्ट लाइक एक एसी की तरह है, बर्ड को अंदर से कूल करता है। और अगर आप विटामिन सी के साथ एस्प्रीन मिला लें तो एक बेहतरीन कॉम्बिनेशन बनता है। एस्प्रीन खून की नालियों को खोलती है, सरफेस की तरफ ब्लड को भेजती है, पतला करती है, जिससे बाहर हीट रेडिएट होती है, पेंटिंग नहीं होती। इस पर्पज़ के लिए बेहतरीन अगर आप प्रोडक्ट विटामिन सी के साथ इलेक्ट्रोलाइट्स और एस्प्रिन का कॉम्बिनेशन देखना चाहते हैं तो दराज पे जाएंगे और ये एस्पायर सी आप परचेज कर सकते हैं। दूसरा विटामिन जो बेहतरीन काम करता है स्ट्रेस के अंदर, हीट स्ट्रेस में, वो है विटामिन ई। सेलेनियम के साथ हो, जिंक के साथ हो, लाइसोजाइम के साथ हो या अकेला हो, विटामिन ई की बात करें, एवियन कैप्सूल इसके लिए आप इस्तेमाल कर सकते हैं। 400 mg या 600 mg के आप इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके ऊपर मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूँ, आप जाके ये वाला देखेंगे अगर डोजेज वगैरह एवियन कैप्सूल की चाहिए हो। ये इम्यून रिस्पॉन्स को बेहतर करता है, सबसे पावरफुल एंटीऑक्सीडेंट है। वो स्ट्रेस हीट के को डायरेक्ट कम करता है, ये एंटी फ्री रेडिकल्स को, एंटीऑक्सीडेंट है उसको कम करता है, इम्यूनिटी को बेहतर करता है। अब क्या होगा? टिश्यू डैमेज नहीं होगा, यानी लिवर भी डैमेज नहीं होगा, किडनीज भी डैमेज नहीं होंगे, लंग्स भी डैमेज नहीं होंगे, जिसके नतीजे में बर्ड आपका हेल्दी रहेगा, पेंटिंग नहीं करेगा, फीड को बेहतर रिस्पांस करेगा, एग प्रोडक्शन डाउन नहीं होगी, एफसीआर डाउन नहीं होगी और वैक्सीन का रिस्पांस भी बेहतर देगा। इस मौसम में ज़ाहिर है वैक्सीन तो आपने करनी ही है। विटामिन सी डायरेक्ट हीट से बचा रहा था, विटामिन ई हीट का जो स्ट्रेस बॉडी में आ गया है उससे आपको बचा रहा है। और तीसरा जो हम गर्मियों में दे सकते हैं वो है सेलेनियम। विटामिन ई के साथ हमेशा सेलेनियम होता है, ई अलग नहीं मिलता, हर कंपनी का कॉम्बिनेशन है विटामिन ई सेलेनियम, जैसे कि मिस्टर जी सेल आप स्क्रीन पे देख रहे हैं। ई की मौजूदगी में सेलेनियम की एफिकेसी बढ़ जाती है अगर हम दोनों को कंबाइन करके दें। ये भी एंटीऑक्सीडेंट है, इम्यूनिटी को बेहतर करता है, टिश्यू डैमेज से बचाएगा। और ये सेलेनियम के साथ विटामिन ई जब तक नहीं डालेंगे दोनों का फंक्शन पूरा नहीं होगा। ये तो हो गया इनका फंक्शन। अब प्रैक्टिकल ग्राउंड्स के ऊपर अगर हम बात करें, ब्रॉयलर्स में और लेयर्स में,
देखिए, ब्रॉयलर में और लेयर में हमने बड़ी टैंकी रखी होती है कमर्शियल लेवल के ऊपर या छोटे पैमाने के ऊपर, उसमें 500,000 लीटर पानी हम दे रहे होते हैं, और वो ब्रॉयलर अगर 30,000 है तो वो दिन में 10,000 लीटर भी पी रहा होता है बड़ी एज पे जाके, और लेयर है तो वो 2-3 हज़ार लीटर पानी पी रही होती है। अब हमने यहाँ पे डेली बेसिस पे किस तरह से कम्बिनेशन बनाना है। देखिए, अगर आप विटामिन ई के साथ, आप जब भी विटामिन ई परचेज करेंगे सेलेनियम उसके साथ आएगा, दोनों का कम्बिनेशन हो गया। इसके साथ आप विटामिन सी ऐड कर देंगे। ब्रॉयलर्स में और लेयर में हमारे पास टैंक हम 8-8 घंटे चला रहे होते हैं, जो आपका सुबह 8 बजे से लेके 3 बजे तक का टाइम है, या 11 से 5 बजे तक का जो टाइम है, जिसमें सबसे ज़्यादा हीट स्ट्रेस आपके परिंदे को आता है, इवन कि कंट्रोल शेड के अंदर भी या ओपन शेड में, वहाँ पे आपने विटामिन ई सेलेनियम उसके साथ विटामिन सी का इस्तेमाल करना है। अगर आप एक दिन विटामिन ई सेलेनियम इस्तेमाल करें 1 ml पर लीटर पानी के अंदर 8 घंटे दें, अगले दिन आप मिस्टर एस्पायर सी की तरह का प्रोडक्ट इस्तेमाल करें जिसमें एस्पिरिन और विटामिन सी है। ये एक बेहतरीन कम्बिनेशन हो जाएगा। 8 घंटे का ये दोनों चीज़ें, आपकी जेब के ऊपर भी कम इफेक्ट पड़ेगा और आपका बर्ड भी हेल्दी रहेगा। एक दिन आप विटामिन ई सेल दे दें, एक दिन आप विटामिन सी के साथ एस्पिरिन दे दें। ये हो गया ब्रॉयलर और लेयर्स की बात। अब अगर हम घरेलू पैमाने के ऊपर आते हैं, घरेलू पैमाने में छोटे पैमाने पे 1 मुर्गी है, 10 मुर्गियां, 100 मुर्गियां, 50 मुर्गियां, 500 मुर्गियां, या गोल्डन मिश्री और असील की बात करें, उसमें आपने दिन का जो पानी रखना है उसकी एक तरतीब बनाएं। एक दिन आप दें विटामिन ई सेल, सारा दिन उनके सामने पड़ा रहे। दूसरे दिन आप विटामिन सी ऐड कर दें, सारा दिन आप उनको दें, इस्तेमाल करवाएं, स्पेशली दिन के टाइम, स्पेशली जब आप फीड ऑफर करते हैं। दोनों को मिला के भी दे सकते हैं, अगर आप अफोर्ड कर सकते हैं दोनों को इकट्ठा एक ही दिन दें। तीसरे दिन आप इनमें ओआरएस शामिल करें, यानी इलेक्ट्रोलाइट्स दें। चौथे दिन आप लिवर टॉनिक इस्तेमाल करें। पांचवें दिन आप कोई सांस की दवाई इस्तेमाल कर दें। छठे दिन पे जाके आप इनमें किसी तरह का मल्टीविटामिन इस्तेमाल करें। फिर दोबारा रूटीन को इसी तरह से कर लें। छोटे पैमाने पे गोल्डन मिश्री में या हम असील में ये वाला प्रोटोकॉल फॉलो करेंगे। अब अगर हम पैरट्स और पिजन्स की बात करते हैं, मान लें कि आपके पास विटामिन सी है 25%, एस्पिरिन वाला मिस्टर एस्पायर सी पड़ा है आपके पास। अगर तो आपका बर्ड दिन में 10 लीटर 15 लीटर पानी पी रहा है, आपके परिंदे ज़्यादा हैं, कबूतर या तोते, तो आप उसमें 1 ग्राम पर लीटर विटामिन सी ऐड करें, 1 ml पर लीटर आप विटामिन ई सेल ऐड कर दें। दोनों को इकट्ठे देना है, या एक दिन विटामिन ई सेल इस्तेमाल करें, अगले दिन आप विटामिन सी इस्तेमाल करते हैं। अगर एस्पायर सी है वो भी तो 1 ग्राम पर लीटर पानी में आप देंगे, तो ये तो मसला आपका हल हो गया। 15 लीटर पानी पी रहा है तो 15 ml हम ई सेल डाल देंगे, 15 ग्राम हम एस्पायर सी, मिस्टर एस्पायर सी डाल देंगे, 15 ग्राम अगर प्योर विटामिन सी है तो वो डाल देंगे, मसला हल हो गया। अब एक परिंदा है, 10 परिंदे आप चारे में ड्रॉपर के साथ पिला दें, तो स्टॉक सोल्यूशन बनाएंगे। स्टॉक सोल्यूशन बनाने के लिए हमने ये करना है कि हम डोजेज को 10% इंक्रीज कर देंगे। ठीक है जी। आपने अब 1 लीटर पानी में 10 ml विटामिन ई सेल डालना है और उसके चंद कतरे आपने एक परिंदे को इस्तेमाल करवाने। इसी तरह अगर आप आधा लीटर पानी बनाते हैं तो 5 ग्राम, इसी तरह अगर आप 100 ml पानी बनाते हैं तो 1 ग्राम। 1 ग्राम में 1 ग्राम विटामिन ई सेल को, 1 ग्राम मिस्टर एस्पायर सी को, या 1 ग्राम विटामिन सी को, या 1 ml विटामिन ई सेल को 100 ml पानी में डाल के उसका स्टॉक सोल्यूशन बन गया। वो एक एक कतरा सबको आप पिला दें, 2-2 4-4 कतरे पिला दें, डायरेक्ट उसके सामने रख दें। बहरहाल आपको मैंने दोनों तरह से डोजेज बता दिए। फीडिंग करना, हाँपना परिंदे में तब शुरू होता है जब 50% से ज़्यादा उसके इंटरनल ऑर्गन्स डिस्टर्ब हो चुके होते हैं। हम आज की वीडियो में जो मुद्दा डिस्कस कर रहे हैं विटामिन ई का, सेलेनियम का, विटामिन सी का या एस्पिरिन का, वो हम इसलिए कर रहे हैं कि आपके परिंदे को यहाँ तक नहीं पहुँचने देना। तो आप डेली बेसिस पे विटामिन ई सेल, विटामिन सी या एस्पिरिन वाला कम्बिनेशन आप देंगे ताकि आपका बर्ड आहिस्ता आहिस्ता इन चीज़ों से बचा रहे। वीडियो आपको पसंद आई होगी, लाइक कीजिएगा। गर्मी के ऊपर वीडियोस का सिलसिला जारी है, इंशाल्लाह जल्द से जल्द जैसे जैसे टाइम मिलेगा आपको बनाते जाएंगे। सीखना चाहते हैं कि बेहतरीन पोल्ट्री फार्मिंग कैसे की जाती है, स्पेशली ब्रॉयलर फार्मिंग, तो उसके लिए आप ये वाला मेरा कोर्स लें। जो लोग इस वीडियो का रेफरेंस देंगे, C50 लिखेंगे, उनको फ्लैट 50% डिस्काउंट दिया जाएगा। बेहतरीन डिज़ाइन कोर्स है, लाइफ टाइम एक्सेस है। अगर आप मास्टर करना चाहते हैं ब्रॉयलर फार्मिंग को तो आप ये कोर्स परचेज करें। पोल्ट्री फार्मिंग पाकिस्तान में कैसे करेंगे, मेरी बुक प्रिंटिंग में है, इंशाल्लाह जल्द आपको मेरी वेबसाइट पे या ऑनलाइन स्टोर्स के ऊपर आपको मिल जाएगी। अगर आप दराज के ऊपर कोई प्रोडक्ट लेना चाहते हैं तो आप इस QR कोड को स्कैन करें। किसी भी तरह की कंसल्टेशन लेना चाह रहे हैं तो PR मैनेजर को रब्ता करें। दुआ में याद रखिएगा। अगली वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज़।